हाय फ्रेंड्स, मैं हूं शाइन सैयद। वेलकम टू माय किचन। आज हम बनाएंगे चिकन पकोड़ा। ये झटपट चिकन फ्राई रेसिपी, बहुत ही टेस्टी क्रिस्पीएस्ट चिकन फ्राई जो बहुत यमी बनकर तैयार होती है, बहुत ही आसानी से, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम्स चिकन लिया है, विद बोन्स है ये। आप बड़े या छोटे पीसेस यूज़ करके उसको बना सकते हैं। यहाँ पर 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली का पेस्ट मैं यूज़ करी हूँ। 2 टेबलस्पून भरकर बिल्कुल हमने कॉर्नफ्लावर का यूज़ करना है। आप इसके जगह पर राइस फ्लावर भी ले सकते हैं। यहाँ पर 1 टेबलस्पून भरकर मैंने बेसन लिया है। 1 अंडे का यूज़ करेंगे हम। और चिली सॉस ये ऑप्शनल है, आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। 1 टेबलस्पून ऐड करेंगे। 2 टेबलस्पून विनेगर का ऐड करना है हमने। 1 टीस्पून रेड चिली लिया है। 1 टीस्पून जीरा लिया है। 1/4 टीस्पून हल्दी और सॉल्ट एज पर टेस्ट। फूड कलरिंग में ऐड करी हूँ, इसे ये देखने में अच्छा लगता है। आप चाहें तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो बहुत ही ईजी रेसिपी है। चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। वीडियो के नीचे सब्सक्रिप्शन का बटन है, प्लीज़ उसको क्लिक कर दें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको मेरे लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए बनाते हैं जल्दी से ईजी एंड क्रिस्पीएस्ट चिकन फ्राई रेसिपी। तो सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली का पेस्ट मैंने जो बनाया था वो मैंने ऐड कर दिया है। जो सारे पाउडर सूखे मसाले मैंने लिए थे ये भी हमने सारा कुछ इसमें ऐड कर देना है। कलर भी ऐड कर दिया है मैंने। और विनेगर हम अप्लाई कर लेंगे थोड़ा सा। 2 टेबलस्पून मैं ऐड करूंगी, तो अंदाजे से मैंने 2 टेबलस्पून ऐड कर दिया है। यहाँ पर सारी चीज़ों को पहले हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, सारी चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। फर्स्ट मैरिनेशन अच्छी तरह से सीप इन हो जाए चिकन के अंदर, इसी के लिए इसको एटलीस्ट हम 15 मिनट्स के लिए साइड में रख देंगे। और उसके बाद ही हमने इसमें फ्लावर और अंडा ऐड करना है, तो इसको साइड में रख देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सेकेंड मैरिनेशन अप्लाई कर लेंगे। 15 मिनट्स यहाँ पर मैंने इसको छोड़ दिया था साइड में। तो 1 टेबलस्पून मैं यहाँ पर रेड चिली सॉस ऐड कर रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इससे फ्लेवर एनहांस होकर आता है, इसीलिए मैंने ये यूज़ किया है। 1 अंडा हम ऐड करेंगे। कॉर्नफ्लावर मैंने लिया है यहाँ पर है, और बेसन मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पर 1 टेबलस्पून भरकर। सारी चीज़ों को सबसे पहले हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और अगर किसी भी वक्त आपको ऐसा लग रहा है कि ये बहुत ही ज़्यादा लिक्विड है तो थोड़ा सा बेसन और कॉर्नफ्लावर आप इसमें ऐड करके इसकी कोटिंग को थोड़ा सा थिक कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये बिल्कुल ही रेडी हो गया है। अच्छी तरह से मैंने इसको मैरिनेट कर लिया है। अगर आपके पास टाइम है तो थोड़ी देर के लिए आप इसको साइड में रखे रहने दें। और यहाँ पर ऑयल जो है ये अच्छी तरह से हॉट हो चुका है। फ्लेम को हमने बिल्कुल लो कर लेना है। गरम ऑयल में ही हमने इसको ऐड करना है, तो ऐड कर देंगे। तो ऑलमोस्ट 1 से 2 मिनट हो चुका है। बहुत ही एहतियात से आपने ये करना है। अगर आप इसको ज़्यादा चम्मच चलाएंगे तो उसके ऊपर से कोटिंग उतर सकती है। आप ये देख सकते हैं अच्छी तरह से कोटिंग फॉर्म हो चुकी है। मैंने बहुत सारे पीसेस एक साथ ऐड किए हैं, इसी वजह से ये थोड़ा सा ओवर क्राउडेड हो गया है। तो ये देखिए, मैंने सारे पीसेस को अच्छी तरह से टर्न कर लिया है। इसको दूसरी तरफ से भी हमने हाई फ्लेम पर 1 मिनट के लिए कुक करना है और फिर फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे एटलीस्ट 10 से 12 मिनट के लिए। जब तक चिकन इनसाइड आउट अच्छी तरह से टेंडर नहीं हो जाता है तब तक हमने इसको कुक कर लेना है। तो 1 मिनट ऊपर हो चुका है। फ्लेम अब मैं बिल्कुल ही लो कर लूँगी और इसको लो फ्लेम पर हमने 10 से 12 मिनट कुक करना है। इसको बीच बीच में हर 1 मिनट बाद अपने अलट पलटते रहना है ताकि ये एक ही तरफ से ब्राउन नहीं हो और हीट इसको हर तरफ से अच्छी तरह से लगे और ओवरऑल अच्छी तरह से कुक होगी। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए, इसको मैंने ऑलमोस्ट 15 मिनट्स के लिए इसी तरह कुक किया है लो फ्लेम पर। ये जो बबल्स आप देख रहे हैं, बिकॉज हमने इसमें अंडा यूज़ किया था, इस वजह से यहाँ पर बबल्स आए हैं। आप चाहें तो येलो पार्ट स्किप करके सिर्फ वाइट यूज़ कर सकते हैं अंडे का, उससे ये बबल्स फॉर्मेशन नहीं आएगा। और मैंने इसको बहुत ही जेंटली इस तरह से टर्न करते हुए कुक किया है। तो हाई हीट पर 1 मिनट के लिए कुक कर लेते हैं और चिकन पकौड़ा रेडी है। निकाल लेंगे इसको बाहर। तो फ्रेंड्स, हाई हीट पर 1 मिनट छोड़ दिया था मैंने इसको। चिकन जो है ये अच्छी तरह से अब रेडी हो गया है। ये देखिए, अच्छी तरह से बिल्कुल फॉर्म हो गया है चिकन और क्रिस्पी कोटिंग हो गई है इसकी। निकाल लेंगे इसको।
तो ये लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है चिकन फ्राई या चिकन पकोड़ा। बहुत ही अमेजिंग बनकर तैयार हुआ है। मैंने बड़े पीसेस यूज़ किए हैं, आप बेशक छोटे पीसेस यूज़ करके इसी प्रोसीजर से उसको बना सकते हैं। उसका कुकिंग टाइम भी कम होगा। बड़े पीसेस को थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। सर्व कर लेंगे मिंट चटनी के साथ, और ये बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है। आप देख सकते हैं इसकी कोटिंग कहीं से भी नहीं उतरी है। हमने इसको 3 से 4 मिनट फ्राई किया था हाई फ्लेम पर, उसके बाद हमने लो फ्लेम पर इसको कुक किया है। ज़रूर ट्राई कीजिए और फीडबैक लिख के ज़रूर बताइए रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। अगर रेसिपीज़ आ रही है पसंद तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। टेक गुड केयर। बाय।